तो अभी यहाँ पे ये टाटा पंच ईवी है जो यहाँ पे चार्जिंग पे लगी हुई है, लेकिन यहाँ पे जो इसके इंजन से जो ये आगे का कंपार्टमेंट है, एसी वाला कंपार्टमेंट, इस तरह से वियर्ड आवाज़ आ रही है। तो मैं आपको एक बार सुना देता हूँ। तो इस तरह से यहाँ पे जो साउंड आ रही है वो आ रही है। जो इनिशियल चार्जिंग है वो थोड़ी सी फास्ट होती है नॉर्मल चार्जर से भी। तो उस समय जो बैटरी का जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करने के लिए यहाँ पे अंदर जो इसके बीएमएस के द्वारा जो भी कूलिंग सिस्टम है वो चलाया जा रहा है बैटरी को ठंडा रखने के लिए।